20 जून 2025 को सरकारी नौकरियां के संदर्भ में खासतौर पर दो बड़े अपडेट हैं। 1. आरआरबी टेक्नीशियन रेलवे भर्ती पद 6 already तकनीशियन पद ऑनलाइन आवेदन शुरू 20 आवेदन लिंक अप्लाई berlin। कुल विवरण। भारतीय रेलवे द्वारा इस बड़े भर्ती अभियान के तहत विभिन्न तकनीशियन पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी, जो तकनीकी कार्मिकों की कमी को पूरा करने हेतु महत्वपूर्ण है। 2. AIMs दिल्ली फील्ड वर्कर एंड अन्य पद फील्ड वर्कर समेत विभिन्न पद नोटिफिकेशन जारी 4 जून 2025। आवेदन की अंतिम तिथि 28 जून 2025। स्थान न्यू दिल्ली। विवरण। AIMs दिल्ली ने 8 फील्ड वर्कर आदि पदों हेतु भर्ती नोटिफिकेशन जारी किया है, जिनके लिए आवेदन की आखिरी तारीख 9 जून है। सुझाव आपके लिए। कार्रवाई विवरण। आवेदन की जांच करें RRB के लिए rrbapply.gov in और AIMs के लिए आधिकारिक AIMs या माई सरकारी नौकरी